आठ मालेगा में एक आदेश निर्गमित किया गया जिसमें 15 अगस्त के दिन चिकन मटन महापक्षी बेचने वाले और होटल्स को बंदी कर दिया गया क्या बोलेंगे नहीं ऐसा है कि 15 अगस्त उन्नीस को आजादी मिली हमारे देश को मगर आज मालेगांव कमिश्नर ने जो आदेश निकाला कि मटन मांस चिकन पे पाबंदी लगाने की बात तो ये वही देश है क्या जिसके आज़ादी के लिए लड़ा गया और उस पर पाबंदी पंद्रह अगस्त को लगाना कि इंसान क्या खाएगा और क्या नहीं खाएगा ये कहीं ना कहीं आज़ादी मिलने पे ही एक प्रश्न चिन्ह लगा देता कि इस देश में लड़ने वाले जिन्होंने आज़ादी दिलाई और आज जो कमिश्नर ने आदेश निकाला है तो सरकार अब ये तय कर दे कि कौन क्या खाएगा कौन क्या नहीं खाएगा अब तो हमको ऐसा लगता कि हिंदू मुसलमान की लड़ाई कभी तो क्या वेज और नॉन वेज की लड़ाई की शुरुआत करने जा रही है क्या सरकार या महानगर पालिका आयुक्त या महानगर पालिका आयुक्त ने खुद बोलना कि क्या वो वेजिटेरियन है मेरी मालूम में वो खुद भी नॉन वेजिटेरियन है और इस देश में हर आदमी को हर इंसान को खाने की आज़ादी है वो क्या खाएँगा और क्या नहीं खाएंगा ये कोई सरकार या सरकारी अधिकारी तय नहीं कर सकता हम इस आदेश के खिलाफ हैं और 15 अगस्त को हम मांस मच्छी, मटन चिकन सब खाएंगे और जिसको जो कार्रवाई करना है वो करे 15 अगस्त निमित्त तो जे महापालिका ने जे नियम काढलेला तो है तो खवयांसाठी अ चिकित्सा निर्णय वाटतोय कारण कोणाचे जे जनजीवनी ते कोणी असं नियम काढू शकत नाही आजपर्यंत आस असं कधी नियम झाला नाही पंधरा ऑगस्ट किंवा सव्वीस जानेवारीला बंद ठेवा बस तर हा निर्णय म्हणजे एकाने सगळ्यांच्या एक एक याच्यावरती काहीतरी हक्क त्याचे कमी करण्यात आलेले असं मला वाटत माझ्या मता चालू ठेवायला काही हरकत नाही कारण त्याच्याने काही जनजीवन हे होत नाही किंवा काही गालबोट लागण्याची काही हे नाहीये पंधरा ना खुशी का मौका होता है। और आज़ादी का दिन होता है तो हमारा ऐसा कहना है कि चिकन वगैरह की दुकानें चालू रखी जाए लोग जश्न मनाते हैं खुशी का एक माहौल होता है चिकन वगैरह खाते हैं। आप कब बंद रखते हैं और क्या बोलेंगे हम जो है कॉरपोरेशन से नोटिस वगैरह आता है तो दुकानें बंद रखते हैं हिंदू भाइयों का त्यौहार होता है तो उनके एहतराम में दुकानें बंद रखते हैं नुकसान तो, तो अभी ऐसा है की बंद रखने से बहुत ज्यादा नुकसान हो जाता है सब चीज़ हमारे ऊपर आ जाती है कारीगर वगैरह खर्चा और मुर्गी जो है क्या मांग करेंगे हमारी तो ऐसी मांग है कि दुकानें चालू रखी जाए और एक खुशी का माहौल होता है लोग खाते पीते हैं मला दुकानें चालू दुकाने नॉनव्हेज वगैरे बंद केल्यामुळे भरपूर प्रमाणात नुकसान होतं हॉटेल मालकाचं पण आणि त्यांच्या सोबत असलेले जे कारागीर वेटर्स वगैरे त्यांचं आणि राहिला विषय असा की स्वातंत्र्य दिवस झाल्यामुळे लोक आनंदित असतात कोणी कुठल्याही पद्धतीने चांगल्या पद्धतीने जेवण वगैरे करतात नॉनव्हेज वगैरे खातात ते प्रशासनाने अशा कुठल्याही गोष्टीवर बंदी ना न आणली पाहिजे असं माझं मत होतं